हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर एसी टेक चैनल। आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप लोगों का लेफ़्ट स्पीकर जो है वो बिगड़ गया है आपके आईफोन का, तो उसको आप कैसे फिक्स कर सकते हो। तो पहले हमारे पास ऑप्शन ये आता है कि आप लोग इसको सिंपल किसी ब्रश वगैरह से साफ़ कर लें। सेकंड, आपके पास ये ऑप्शन आता है कि आप लोग अपना बैक कवर को ओपन करें अपने आईफोन के, और उसको अगर तार वगैरह कोई निकला हुआ है, कोई वायर वगैरह निकला हुआ है, तो आप लोग उसको प्लेस कर दें। ठीक है दोस्तों। थर्ड, हमारे पास ऑप्शन ये आता है कि आप लोग सेटिंग्स के अंदर आएँ। सेटिंग्स के अंदर आने के बाद आपको जनरल में आना है। जनरल में आने के बाद आपको सॉफ्टवेयर अपडेट में आना है और अपने आईफोन के सॉफ्टवेयर को अपडेट लाजमी कर लेना है। देन आपको बैक करना है, स्क्रॉल डाउन करना है, ट्रांसफ़र और रीसेट आईफोन में आना है और यहाँ पे आके आपको इरेज ऑल कंटेंट एंड सेटिंग्स के ऊपर आना है और अपने आईफोन को एक दफ़ा इरेज कर लेना है, उसको फैक्ट्री रीसेट कर लेना है। आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। प्लीज़ डू सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल फॉर मोर वीडियोज़। थैंक यू।